और जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है जी? सारे भाई ठीक ठाक हैं। लो मेरे भाई माशाल्लाह से 6 अदद फ़ीमेल, बड़े भाइयों की डिमांड थी उमर भाई फ़ीमेल चाहिए, नर फालतू पड़े हैं, ये कबूतरियों का शौक़ कर लें आप। 6 की 6 मादियाँ हैं मेरे भाई। लोकेशन लाहौर शहर की, कारगोवाल पाकिस्तान। रामपुरी कबूतरी हैं 2, ये चेक करें आप, ठीक है जी। ये देख लें प्योर मिस्सी कबूतरी, ये भी रामपुरी डब वाली कबूतरी, जैलदार कबूतरी। शौक़ करें ज़रा, ये देखें प्योर मिस्सी कबूतरी है माशाल्लाह से, एक दूसरे से अच्छी फुल सर पर कबूतरी हैं। लोकेशन मेरे भाई लाहौर शहर, नंबर नोट कर लें 0314 45 81 391। 6 फ़ीमेल, जिस भाई की समझ में आए मेरे साथ रब्ता कर ले। लोकेशन लाहौर शहर, कारगोवाल पाकिस्तान मेरे भाई हो जाएंगे। चेक करें आप, 6 की 6 फ़ीमेल है ये।